से अपने जो ईवीएम है उसके माध्यम से वोटों की गणना का काम आपको करना है। फिर इसके सिखा ही दिया है कोरोना ने हमें कि स्वास्थ्य ही सब कुछ है और अब इसकी जिम्मेदारी हमने उठाई है। स्वागत है आपका फिटनेस की दुनिया में। एंटीमीटर फिट के सर्टिफाइड एक्सपर्ट्स रखेंगे आपकी सेहत का ख्याल आपके घर आकर। सेशन स्टार्ट एट जस्ट 99 ओनली। डाउनलोड द ऐप एंटीमीटर फिट। 8 दिसंबर को मतगणना होने वाली है पंचायत चुनाव की। उसके लिए आज यहाँ जवाहर रंगमंच पर काउंटिंग सुपरवाइज़र और काउंटिंग असिस्टेंट की ट्रेनिंग की जा रही है। ट्रेनिंग 2 पारियों में है। उनमें से एक पारी की ट्रेनिंग समाप्त हो गई है, दूसरी पारी की ट्रेनिंग प्रारंभ होने वाली है। और कुल 160 टेबल्स हमने रखी है, जिन पर एक काउंटिंग सुपरवाइज़र और एक काउंटिंग असिस्टेंट होगा। और मतगणना का जो समय है वो 9 बजे से है, प्रातः 9 बजे से 8 दिसंबर को। 3 पंचायत समितियां अजमेर ग्रामीण, जवाजा और मसूदा में 9 बजे से पंचायत समिति और जिला परिषद दोनों की मतगणना प्रारंभ हो जाएगी। और शेष पंचायत समितियों में पहले पंचायत समिति के मतों की मतगणना होगी और 12:30 बजे से जिला परिषद के मतों की मतगणना प्रारंभ हो जाएगी।